एक गांव में तोता और कबूतर अच्छे दोस्त थे। जब गांव में बर पूजा आई तो दोनों ने सोचा, हम भी तो अन्न खाते हैं, हमें भी पूजा करनी चाहिए। वे जंगल से फूल लाए, पत्तों से वेदी बनाई और बाजरा मक्का अर्पित किया। दोनों ने सूरज को देखकर कहा, धन्यवाद धरती माँ, तूने हमें अन्न दिया। गांव वालों ने ये देखा और भावुक हो गए। तब से हर बर पूजा पर पहले पक्षियों को अन्न खिलाया जाता है।